দুষ্কৃতীদের কত রকমের মানসিকতা থাকে সেটা না জানলে বা চোখে না দেখলে বিশ্বাস করতে পারবেন না যে কত রকমের মানসিকতা নিয়ে কাজ করে দুষ্কৃতীরা। ক্রিমিনাল সাইকোলজি নিয়ে বিস্তর পড়াশোনা করতে হয় তদন্তকারীদের, তারপরেও তাদের মনের হদিশ পাওয়া এক এক ক্ষেত্রে দুষ্কর হয়ে যায়। এজন্য একটা বিশেষ টিমও রয়েছে। এইরকমই একটা অবাক করা চোরের ঘটনা এবার সামনে এসেছে। ভাবুন, চোরের ঘটনা যেটাতে একেবারে অবাক হয়ে যাবেন, কি ঘটেছে, তার মাথায় কি কাজ করছিল সেটা এবার আপনাদের বলবো। গভীর রাতে মূলত ফাঁকা বাড়িগুলোকে নিশানা করত এই চোর। যে বাড়িতে মূলত মহিলারা একা থাকে সেই সমস্ত বাড়িতে টার্গেট করে রাত একটা থেকে ভোর চারটের মধ্যে লুটপাট চালাতো সে। এখানেই শেষ নয়, চুরির সামগ্রী নিয়ে পালিয়ে যাওয়ার আগে বাড়ির মহিলাদের ধারালো কিছু দিয়ে আঘাত করত সে। এরকমভাবে বেশ কয়েকজন মহিলার ওপর হামলা করছিল সে, যার মধ্যে একজন মহিলা জানে শেষ হয়েছিল, বাকি বেশ কয়েকজন গুরুতর আহতও হয়েছিল। জানা গিয়েছে লাঠি রোহার রড দিয়ে এরকম অস্ত্র দিয়ে বাড়িগুলিতে সে হামলা করত। দরজা খুলতেই বাড়ির মহিলার মাথায় আঘাত করত ওই চোর। এরপর বাড়ির মূল্যবান সামগ্রী লুটপাট করে চম্পট দিত। একজনের মৃত্যুর পাশাপাশি ওই চোরের আঘাতে একজনের চোখ নষ্ট হয়ে গিয়েছে, আরেকজন শুধুমাত্র তরল খাবারের ওপর রয়েছে। রবিবার 17 নভেম্বর পুলিশ ওই চোরকে গ্রেফতার করেছে। পুলিশি জেরায় নিজের বিরুদ্ধে ওঠা যাবতীয় অভিযোগ সে স্বীকারও করেছে এবং এই চোরটিকে ধরতে সিসিটিভি ফুটেজ, প্রত্যক্ষদর্শীদের বয়ান, ডেটার উপর নির্ভর করেছিল পুলিশ। শুনলে অবাক হবেন, এই চোরকে ধরতে তৈরি হয়েছিল স্পেশাল টাস্ক ফোর্স। জানা গিয়েছে এই চোরের পুরনো ক্রাইম রেকর্ড রয়েছে। এবার বলবো কোথায় ঘটেছিল এই ঘটনা। চাঞ্চল্যকর এই ঘটনাটা উত্তরপ্রদেশের, উত্তরপ্রদেশের গোরখপুরের। ধৃত চোরের নাম অজয় নিষাদ। 20 এই যুবককে বাড়িতে রাতে হামলা, মহিলাদের মারধর এবং জিনিসপত্র লুট করার অভিযোগ আনা হয়েছে তার বিরুদ্ধে। পুলিশ জানিয়েছে গত 4 মাস ধরে ধৃত অজয় নিষাদ গ্রামের মহিলাদের ঘুম উড়িয়ে রেখেছিল। 2022 সালে মহিলাদের ওপর শারীরিক অত্যাচারের ঘটনায় তার জেল হয়, পরে জামিন পেয়ে ফের অপরাধমূলক কাজকর্মে লিপ্ত হয় সে। আরও জানা গিয়েছে স্থানীয় মহিলাদের থেকে একাধিক অভিযোগ পেয়ে পুলিশ তাকে ধরতে একটা স্পেশাল টাস্ক ফোর্স গঠন করে। বেশ কিছুদিন চুপচাপ থাকার পর নিষাদ নভেম্বরের 9, 10 এবং 13 থেকে 14 তারিখে 2 অপরাধ সংঘটিত করে। এরপরে সিসিটিভি ফুটেজ সহ অন্য তথ্য প্রমাণ, প্রত্যক্ষদর্শীদের বয়ান খতিয়ে দেখে নিষাদকে ধরে পুলিশ। কি বলছেন এসএসপি গোরখপুর গৌরব গ্রোভার, শুনব। গোরখপুর কে থানা জঙ্ঘা ক্ষেত্র মে বিগত 4 মহিনোঁ মে এক হি প্যাটার্ন পর কুছ ঘটনায় হো রহি থি, জিসমে রাত কে সময় পর 1 থেকে 4 বজে কে বীচ কে সময় পর কোই এক অনজান ব্যক্তি ঘরোঁ কো টার্গেট কর রহা থা অর ওয়াহাঁ পে সো ऊपर प्रहार कर रहा था, उनको इंजरी हो रही थी और फिर वो वहां से भाग जा रहा था। इस पूरे घटनाक्रम की जब समीक्षा की गई तो संज्ञान में आया कि पिछले 4 महीनों के दरमियान 5 ऐसी घटनाएं हुई हैं, जिसमें कि एक घटना 30/7 को सिंगपुर में, 12/8 को उपधौलिया में, 26/8 को हाथखाल में, 10/11 को मंगलपुर में और 13/14/11 की रात को कटेरिया में। पहली ही घटना से लेकर के अभी तक थाने की टीम द्वारा हमारे एसपी नॉर्थ, सीओ चौरी चौरा व एसओजी और सर्विलांस की टीम द्वारा लगातार घटनाओं की रोकथाम के लिए अभियान चलाया जा रहा था। रात्रि के समय पर पुलिस के साथ साथ स्थानीय जो निवासी हैं, ग्राम प्रधान है और अन्य जो सहयोगी लोग हैं उनके साथ निगरानी भी की जा रही थी। इसके अलावा ग्रामवासियों को इसके संबंध में जागरूक भी किया जा रहा था, सेंसिटाइज भी किया जा रहा था। बीच में 1.5-2 महीने का इसमें गैप आया था और रिसेंटली 9/10 की रात में घटना हुई थी और फिर 13/14 की रात में घटना हो। इस घटना के सभी पहलुओं की जाँच की गई, घटनास्थल का निरीक्षण किया गया, आसपास के सीसीटीवी कैमरास को खंगाला गया और कई संदिग्धों से लगातार पूछताछ हुई। इस सारे कार्रवाई के बाद, इस सारे प्रयासों के बाद इस घटनाओं का सफल अनावरण कर लिया गया है। इस घटना के मुख्य अभियुक्त अजय निषाद, 20 वर्षीय जो युवक है, उसको अरेस्ट किया गया है। वो इसी थाना क्षेत्र के मंगलपुर गांव का रहने वाला है और मंगलपुर गांव है जहां पर इन 5 में से 1 घटना भी उसके द्वारा कारित की गई।
इसकी पूछताछ में इसके द्वारा इन सभी घटनाओं करने को कबूल लिया गया है। एविडेंस के तौर पर देखा जाए तो इन घटनाओं से संबंधित जो सीसीटीवी फुटेज हैं उसमें इनकी प्रेजेंस अप्रूव हो रही है। सर्वलांस के माध्यम से भी इसकी लोकेशन वहां पर अप्रूव हो रही है। और जिस जिस तरह से इसके द्वारा घटनाएं कारित की गई हैं पूछताछ में, इसके द्वारा पूरे घटनाक्रम को डिस्क्राइब किया गया है। वादी जितने भी हमारे हैं उनसे जो प्राप्त जानकारियां हैं उसको भी वेरीफाई करते हुए इस निष्कर्ष पर पहुंचा गया है कि ये पांचों की पांचों घटनाएं इसी अपराधी द्वारा की गई थी। बैकग्राउंड में अगर देखा जाए तो ये पूर्व में महिला संबंधी अपराध में वर्ष 2022 में इसके ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ था, जिसमें ये जेल गया था। 6 महीने जेल में रहने के बाद बेल आउट होकर के ये यहां से सूरत चला गया था। इसी वर्ष ये वहां से वापस आया था और उसके बाद कुछ चीजों को लेकर के इसमें दिमाग में जो भी बात चल रही थी तो इसके द्वारा ये घटनाएं कारित करना शुरू किया गया। इसके द्वारा जो पुलिस की एक्टिविटीज है उसको भी वॉच किया जा रहा था, उसके बच के ये प्रयास करता था कि घटना की जाए, परंतु पूरी टीम द्वारा मेहनत करके इसको अरेस्ट कर लिया गया है। घटना से जुड़ी सारे एविडेंसेस को कलेक्ट किया गया है, इसको अरेस्ट करके जेल भेजा जा रहा है और जल्द ही इस केस को फास्ट ट्रैक में लेते हुए इसको मैक्सिमम सजा करवाई जाएगी। देखिए, जो इससे पूछताछ में सामने आया है, इसके द्वारा घटनाओं की शुरुआत सबसे पहले चोरी करने के माध्यम से की गई थी, परंतु उसी घटना में इसके द्वारा जो महिला थी उसके सिर में प्रहार करके उसको इंजर कर दिया गया था। इसको ये तरीका काफी अच्छा लगने लगा था, जिस कारण से पूर्व की जो इसके साथ घटनाक्रम हुए थे उसको जोड़ते हुए इसने इसी को अपना मोडस ऑपरेंडी बना लिया था। और जब भी ये घटना करता था तो ये महिलाओं को सिर पे प्रहार करके जरूर इंजर करता था, ये इसका एक तरह से एक मोडस ऑपरेंडी बन गया तो था। पहले आला कपड़ा पहना और नंगे देखिए, बेसिकली जो घटना में जो वादी हैं उनसे जब बात की गई तो कुछ वादियों ने इसके आने और जाने को देखा था, तो उनके द्वारा डिस्क्राइब किया गया था कि एक यंग लड़का है जिसके द्वारा काले कपड़े पहने जाते हैं और जनरली पैर में चप्पल नहीं होती है। उसी के आधार पर संदिग्धों की तलाश की जा रही थी, उनसे पूछताछ की जा रही थी और इसी के आधार पर इसकी जो है वो अरेस्टिंग हुई है। सारी देखिए, ये 6 महीने जेल में भी रहा है। पूछताछ में ये भी बात आई है कि कुछ अपराधियों के संपर्क में भी आया था, तो घटना करने के जो तरीके हैं हो सकता है इसके द्वारा जेल में ही सीखे गए हों। इससे जो पूछताछ की गई है उसको जो लोग इसके साथ जेल में बंद थे उनसे भी वेरीफाई किया जाएगा और भी तथ्य जो प्रकाश में आएंगे उसके आधार पर इसमें अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। আরো আপডেট পেতে দেখতে থাকুন আজ তক বাংলা, সাবস্ক্রাইব করুন।